उदाराम जिलोर, मनरूप जी, कुलदीप कड़वासरा जी, भंवर कोदारा जी, भंवर खिच्चर जी, समस्त मेडिकल टीम और वो प्रत्येक व्यक्ति इस परिसर में जिसकी इस कार्यक्रम को बनाने में एक भूमिका रही। सर्वप्रथम मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि पांचला सिद्धा के किसान छात्रावास के इस परिसर में आकर मुझे अत्यंत खुशी और गौरव महसूस हो रहा है। अभी मुझसे पहले इन्होंने कहा था कि दिव्या जी आप यहाँ आइए क्योंकि ये जन्मभूमि है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो दिक्कत तो बुलाने वालों को नहीं होनी चाहिए, बाकी तो नहीं होती है, लेकिन निश्चित रूप से मैं एक भय के कारण आई। बहुत से लोगों को यहाँ पे बुलाते हैं, मुझे बहुत से यहाँ पर, लेकिन मैं सीमाएं ऐलान कर जाना और अति महत्वाकांक्षी होना भी बड़ी दुविधा बन जाती है। और मैं निश्चित रूप से सोच के साथ आई हूँ कि परम पूजनीय मेरे दादाजी जो भरमाण में लीन है, स्वर्गीय परशुराम जी मदेरणा की जन्मभूमि रही है। और जब नागौर की बात आती है और किसान राजनीति की बात आती है तो किसान राजनीति की तरंग भी अगर कहीं से निकलती है तो नागौर की धरती से निकलती है। ये वीर तेजा जी की जन्मभूमि रही है, ये बलदेव राम जी मिर्धा की जन्मभूमि रही है और ये परशुराम मदेरणा जी की जन्मभूमि रही है। और यहाँ से बेनीवाल जी जैसे संघर्षशील नेता आपको आगे ले जाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। क्रांतिकारी कदम अगर राजनीति में, अगर राजस्थान की राजनीति में कहीं से उठा है तो नागौर की धरती से उठा है। क्रांतिकारी निर्णय अगर किसान राजनीति में अगर आपने लिए हैं तो नागौर की जनता ने लिए हैं। और मौजूदा परिप्रेक्ष्य के अंदर अगर 200 सीटों में अगर किसी ने निर्णायक फैसला किया है तो मैं बड़े गर्व के साथ कहती हूँ कि खिस्सर की जनता ने किया। आपके आंकलन में चोट नहीं हुई, और होती तो भी आप निराशा से भरे बैठे होते। आपकी आंखों में नई ज्वाला, नई कयामत देख सकती हूँ क्योंकि आपके निर्णायक फैसले में वो दम था। आप एक नए भविष्य की एक नई अंगड़ाई ले रहे हैं, वो इसलिए ले रहे हैं कि आप एक सही फैसला कर सके और आप वो बुलंद आवाज वहां पर पहुंचा सके विधानसभा में जो किसान की हृदय और अंतरात्मा की पीड़ा को जानकर बुलंदी से गूंज सके। इसको पहचानने का भी एक हुनर आप में है, इसके लिए मैं आपके सामने नतमस्तक हूं। आपके बीच में आकर मुझे जो खुशी महसूस हो रही है उसे मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती। दीपावली और किसी और त्योहार से ज्यादा खुशी मुझे आज यहाँ पांचला सिद्धा के इस प्रोग्राम में आने के हुई। मेरे लिए किसी पर्व से भी बड़ी बात है और बड़े सौभाग्य की बात है कि जहां से मेरे हस्ती और अस्तित्व का जुड़ाव है, मैं आज अपनों के बीच में आई हूँ, उस जन्मभूमि पे आई हूँ जो मेरे लिए कोई बहुत पर्व और किसी मंदिर से भी कहीं ऊंचा है। मैं आपको अपने शीश झुकाकर अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करती हूँ। एक सामाजिक मंच है, आप में सुनने की बहुत ललक है, मैं जानती हूँ क्योंकि मैं एक सामाजिक मंच पर हूँ, लेकिन जो नहीं कहूंगी वो भी आप इशारों में समझ जाएंगे, ये हुनर भी आप जानते हैं। एक आपने विशाल रक्तदान शिविर का आयोजन किया, बहुत ही पुनायत का काम, बहुत ही पुनीत कार्य और एक सोच के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन हमें एक विशाल परिप्रेक्ष्य में सोचने की आवश्यकता हो गई है। प्रत्येक युवा को, प्रत्येक व्यक्ति को खिवसर से बाहर निकलकर समस्त राजस्थान की किसान राजनीति के लिए सोचने पर मजबूर होना पड़ेगा। और मुझे गर्व है कि हनुमान जी खिवसर से बाहर निकलकर समस्त राजस्थान के किसान की आवाज उठाते हैं। बाड़मेर से लेकर बीकानेर से लेकर चूरू की कोई भी अगर राजस्थान की समस्या है तो अगर उसे कोई बुलंदी से विधानसभा में उठाता है तो आपके विधायक उठाते हैं। राजनीति और लोक सेवा, ये जन सेवा का माध्यम कर्म से होता है, जन्म से नहीं होता। मैं तो जन्म से अपने जुड़ाव के कारण यहाँ आई हूँ, कर्म से नहीं आई। और जन्म आपके अस्तित्व की पहचान होता है, आपकी हस्ती की पहचान होता है। भारतवंशी हस्तिनापुर का सिंहासन, मुझे नहीं पता कि महाभारत के स्टोक को कौन जानता है, नहीं जानता। भारतवंश का वो सिंहासन, महाभारत का हस्तिनापुर का वो सिंहासन जन्म से नहीं कर्म से था। और जब वो कर्म योगी बना तो शांतनु हस्तिनापुर नरेश ने किसी कारण विवश होकर अगला सिंहासन उत्तराधिकारी अपने पुत्र को घोषित कर दिया।
द्रौपदी के चीरहरण का कारण नहीं था महाभारत का युद्ध, उसके बीज और अंकुर बहुत पीछे थे। और भीष्म पितामह जिसको देवव्रत, युवराज देवव्रत के नाम से प्रसिद्ध हुए, उसको ये भीष्म प्रतिज्ञा करनी पड़ी कि क्योंकि वो नरेश के पुत्र को जाना चाहिए, उन्होंने संतानहीन रहने की भीष्म प्रतिज्ञा करी। इस कारण वो भीष्म पितामह कहलाए। आज तो कर्म से आई है, आज तो जन्म से आई हूं, लेकिन आशा करती हूं कि परिश्रम की प्रकाष्ठा करते अगली बार कभी आऊं तो कर्म से। किसान राजनीति का इतिहास अपनी सांसें रोक कर खड़ा है और सारा का सारा इतिहास और वक्त का चक्र आपको देख रहा है, कभी एक युवा को देख रहा है और आपकी आंख में शेर की तरह आंखें डालकर देख रहा है। अब यह निर्णय आपके हाथ में है कि आप उसे आजीवन के लिए मिटा देना चाहते हैं या उसे पुनः क्षितिज पर पहुंचाने के लिए अपना योगदान देना चाहते हैं। मैं यहाँ के युवाओं को, समाज बुजुर्गों को यही कहना चाहूंगी कि आप अपने निर्णायक फैसले की एकजुटता रखिएगा, नागौर के अंदर अपनी एकजुटता रखिएगा और आपकी एकजुटता का बिगुल बजेगा तो समस्त राजस्थान के किसान के शासन के और सिंहासन पे वही होगा जो आपकी आंखों की चाहत है। लेकिन इसके लिए एकजुटता होनी निश्चित है और ये आपको अपने अंतरात्मा में गांठ बांधनी पड़ेगी। वीर तेजा जी लोक देवता, जिसकी कथनी और करनी में फर्क नहीं था, जो वचन दिया कि मैं पुनः आऊंगा, गायों को बचाकर जब वो आए और अपने सांप के बिल पर आए तो उन्होंने कहा अपना वचन पूरा कराने आए। मैं कथनी और करनी में फर्क नहीं है, उस परिवार से आती हूँ, मैं उस पिता की और दादा की बेटी हूँ जिसकी कथनी और करनी में फर्क नहीं है। ये भी मेरे माथे का गौरव है। जो कह दिया वो अटल है और फिर वहां सियासत के फायदे और नुकसान नहीं देखे जाते। जो कह दिया उसको निभाना अति आवश्यक हो जाता है। मेरे पिता जब ओसियां का चुनाव लड़ रहे थे, उन्होंने कहा था कि मैं अपनी बहनों के घड़े उतरवाऊंगा, मैं ओसियां को हिमालय का पानी पिलाऊंगा। और 5 साल बाद जब हम चुनाव में जा रहे थे, मुझे बड़े गर्व था कि मैं उस पिता की पुत्री थी जिसकी कथनी और करनी में फर्क नहीं था। आज ओसियां की जो दैन्य हालत है आपकी सीमाओं से सटा है, आपसे छुपा नहीं है। आपको तो हरियाणा तक की राजनीति का आलम आ जाता है, ओसियां तो आपके बगल में खाक में है। किस तरीके की दैन्य स्थिति हो रही है। और नागौर के इस नक्शे के ऊपर खिवसर को देखकर दूसरी 7 कॉन्स्टिट्यूंसी पर झलक डालिए तो देखिए उनकी क्या दुर्दशा हो रही है। यह आपसे छुपी नहीं है। आप आज किसी के काम ना आंख बंद कराए हैं, आपसे पांचला और फिर सकेले नहीं। आज जब आज इस सभा को खत्म कर कर जाएंगे तो आपकी ये तरंगे समस्त नागौर में फैलेंगी। इस बात का निर्णय आपको करना होगा कि आप क्या तरंगे फैलाना चाहते हैं। जिस तरीके से हनुमान जी आज संघर्ष कर रहे हैं, मैं भी उन्हें यही बता रही थी। मैं इनका सरकार आपके दबाव में कोर्ट चली गई है क्योंकि आप तांगा दौड़ की मुहिम उठा रहे थे और वो जानते थे कि हनुमान बेनीवाल ने जिस काम को उठाया वो सफल होकर रहेगा। ये आपके निर्णायक फैसले की छाप है कि सरकार भी घबरा रही है। एक अनुशासन, बड़े अति अनुशासन प्रिय माहौल में मैं बड़ी हुई। दादा की आंखों की तारा लाडली भी थी, लेकिन अंतिम सांस तक जब तक वो बैठे थे, उनके समक्ष हम बैठ जाएं इसकी हमें अनुमति नहीं थी। लाडला होना, स्नेह होना, प्रेम होना अपनी बात है, लेकिन वो बैठे हो वहां हम बैठ जाएं कुर्सी खींचकर, इसकी अनुमति नहीं थी। और ये कह के नहीं बताया गया था, ये कह के नहीं बताया गया था कि आप बैठ नहीं सकते। ये आदर और सत्कार के भावना से थे। और इसी अनुशासनहीनता माहौल में पड़ी होकर इसलिए अपना भाषण संक्षिप्त में देना चाहती हूँ कि जब मेरे से बड़े हनुमान जी पर बैठे हो तो मैं लह लंबी बांधूं, ये मेरे लिए सही नहीं होगा। मैं पुनः आपके सलाम करती हूँ और इसी स्नेह और प्यार से आपके बीच व्यक्तिगत रिश्ता निभाने आई हूँ, पारिवारिक रिश्ता निभाने आई हूँ। आज मैं सिर्फ जन्म का रिश्ता निभाने आई हूँ और मुझे अंतरतर में आपके बीच इस रिश्ते से हमेशा आती रहूंगी। लेकिन आपके राजनीतिक रिश्ते, आपके राजनीतिक सोच स्वयं आपको चलना है, वो कोई दूसरा नहीं चल सकता। हम बाहर से आके नहीं चल सकते। हम आपके सामाजिक प्रोग्राम में, आपके दुख में, आपके सुख में शरीक हो सकते हैं,
लेकिन आपकी राजनीतिक भविष्य की ताल और सफर आप ही को तय करना होगा। आज आप इस तरीके से मेरे लिए कलियां, फूल, पल, पापड़े बिछा कर बैठे हैं, मत बिछाइए, क्योंकि मैं आंखें बिछाने आई हूं। मैं आपके लिए संघर्ष कर रही हूं। मैं राजस्थान के अंदर समस्त अपने पिता को न्याय दिलाने के लिए संघर्ष कर रही हूं। और जब जब बुलबुल का कत्ल हुआ और दम घुटा है, फलक की कयामत आई है, ये निश्चित है। देर हो सकती है, रास्ते कड़े हो सकते हैं, लेकिन मैं इस विश्वास के साथ आई हूं कि फतह और जीत राजस्थान का किसान और सिरमौर होगा। और राजस्थान के अंदर किसान राजनीति चरम पे रहेगी और क्षितिज पे रहेगी। यह कभी नहीं मिट सकता, रास्ते लंबे हो सकते हैं। आपने मुझे इतने स्नेह और प्रेम से बुलाया। सभी बुजुर्गों, सभी युवा साथियों को मेरी अंतर्तन की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। ओजस्वी शब्दों से मार्गदर्शन के